पापा कहाँ जा रहे हो? थोड़ा काम से जा रहा हूँ बेटा। मुझे भी ले चलो। तुझे नहीं ले जा सकता। ठीक है, तो मैं मम्मी को बता दूंगा। अरे मम्मी को क्यों बताएगा? इधर आ। ये ले, मम्मी को मत बताना। कोई बोले मुझे आजा आजा हैंडसम, कोई बोले मुझे हाय हेलो सैमसन, कोई बोले तू चिकना है बड़ा, कोई बोले तू पापा आज तो आप गए। सबसे बोलो एक ही बात, एक लड़की पई मेरे साथ, सोने जैसे नैना, उसके चांदी कहाँ हो तुम? अब जाओगे दूसरी लड़की से मिलने?